process project. Good morning, everyone. In just the next 1 second, you need to write a yes, ma'am, on the chat section and tell me whether I am audible and visible. And then we are starting the free crash course, NCERT line by line, one day, one chapter, only on Vedanta by Pauli. A very warm good morning, early in the morning, 6 a.m., one day, one chapter, audible, visible, check. Because this is early morning, nobody is there in the office. Am I audible? Am I visible? I can see a lot of good mornings. Write a yes, ma'am, or make a heart. It makes it even better for me to see it. Good morning. Done? In the next 40 days, aap kahin bhi ho, in the next 40 days, I will do two things with you. Number one, please don't miss even one single session. In the next 40 days, I will finish the entire syllabus of 11th and 12th, every word of NCERT. Pichle 2 saal ka trend hai, ek question bhi NCERT ke bahar se nahi aaya hai. In the next 40 days, मैं आपको पूरी NCERT का चप्पा चप्पा छनवा दूंगी. रोज नहीं आ सकते, आज भी मत आओ, सो जाओ. नींद ज्यादा प्यारी है, सोना ज्यादा प्यारा है, जाओ, गो बैक, गो ऑफ टू स्लीप, मत आओ. पर अगर एक भी दिन आए हो अपने लिए, मेरे लिए नहीं, मैं ये तुम्हारे लिए कर रही हूँ. आई एम डूइंग इट फॉर यू, आई एम नॉट डूइंग इट फॉर माई सेल्फ. आई कुड हैव गॉन एंड एक्सरसाइज्ड at 6 o'clock. I could have gone and sat out in my garden at 6 o'clock. There was no need for me to do a free crash course NCERT line by line at 6 o'clock in the morning. I'm doing it for you, I'm not doing it for myself. मैं अपने लिए नहीं कर रही हूँ, मैं आपके लिए कर रही हूँ. Get sincere. You have to come at 6 o'clock. I don't have to give an examination at 6 o'clock, please. Every single day, 6 o'clock in the morning, we are going to do theory. 9 o'clock, I will do 50 questions from the same chapter. In one day, chapter will be sealed, chapter will be over. Is that clear, everybody? Is that clear, everybody? Let's quickly get started. Open your NCERTs. Open your NCERTs, please. Sit with your NCERTs. Open your NCERTs. Chalo. Fatafat. Can you see my NCERT already marked? Can you see main apni NCERT mark karke aayi hu? Aap logon ke liye specifically. Can you see it here? Open your NCERTs. You'll be able to see the entire slide. Done. Dikhai de rahe. Open this page of NCERT. Is that clear? First line. Now, let's go quickly. Let's understand the concepts. I will tell you the previous year questions. Let's mark it. You all can see me. You all can hear me now. If you can see, because it is a white background, aapko aisa dikhai dega. But you have to open your NCERTs. Every line will be clear. Open. Audio check clear. Video check clear. Screen clear. Write a yes, ma'am. And let's get started. कल तो मैं इतनी बातें भी नहीं करूंगी. कल मैं सीधा 6 बजे शार्प ये वाला चैप्टर का अगला चैप्टर स्टार्ट कर दूंगी. पिन ड्रॉप साइलेंस. लेट्स गेट स्टार्ट नाउ. बायोलॉजी इज द साइंस ऑफ लाइफ फॉर्म्स एंड लिविंग प्रोसेस. फर्स्ट थिंग व्हिच कैन मे बी कम इन योर एग्जाम. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है अर्ली मैन टू परसीव द डिफरेंस बिटवीन इनएनिमेट मैटर. ये आ सकता है, इसकी डेफिनेशन आपकी थियोरी में आ सकती है. एवरीथिंग क्लियर? इनएनिमेट का मतलब होता है नॉन लिविंग. इज दैट क्लियर एवरीबडी? नॉन लिविंग. नाउ जो भी इस वर्ड का मतलब आ सकता है, जो भी सोसाइटी जिसने एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यू लिया, एंथ्रोपोलॉजी की डेफिनेशन यहां से आ सकती है इन द फॉर्म ऑफ एनसीक्यू. फिर आप बोलोगे मैम ये तो एनसीईआरटी में है ही नहीं. एंथ्रोपोलॉजी इज द स्टडी ऑफ ह्यूमंस. और एंथ्रोपोसेंट्रिक मतलब ह्यूमन सेंट्रिक. बाकियों को इतनी जगह ना देकर ह्यूमंस को अगर बड़ा बनाया था,
that is called anthropocentric. Is that clear? Done, everybody? Is that clear? The systematic and monumental description of life forms brought in out of necessity of detailed systems. किस किस चीज की जरूरत पड़ी हमें बताओ, किस किस चीज की जरूरत पड़ी हमें? तीन चीजों की जरूरत पड़ी, आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन. राइट इट डाउन. दिखाई दे रहा है आपको? तीन चीजों की जरूरत पड़ी, INC, आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर एंड क्लासिफिकेशन. सबकी डेफिनेशन करा दूंगी, सब कुछ करा दूंगी, 100% एग्जाम में क्वेश्चन. व्हाट आर द थ्री थिंग्स व्हिच वर रिक्वायर्ड टू स्टडी डाइवर्सिटी? INC MCQ can come. Identification, nomenclature, classification. In which two ways we have to study diversity? Horizontally and vertically. Vertical भी पढ़ना है depth में. हम बाकियों से related कैसे हैं? Horizontally भी पढ़ना है, vertically भी पढ़ना है. Horizontally, vertically MCQ में आ सकते हैं. Can you read that horizontally and vertically? तो INC आ सकता है. कैसे स्टडी करनी है? आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन. और स्टडी कैसे करनी है? ये वर्ड्स बीच बीच से उठाए गए हैं, INC एंड हॉरिजॉन्टली भी पढ़ना है कि सब लोग आपस में कैसे रिलेटेड है और हमारा ट्री क्या है, मेरे पीछे कौन था, उसके पीछे कौन था, उसके पीछे. हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली. डन? इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? डन. 150% किया है, इससे बड़ा साइज क्या करूं बेटा. 150% मैग्निफाइड है. Done. 150% magnified. चलो, done everybody, आ जाओ. ये बहुत important है, बहुत important है. यहाँ पे एक scientist का नाम है, वो scientist का नाम बार-बार आता है. 150% zoom कर दिया, सबको दिखाई दे रहे. Pin drop silence चाहिए बेटा मुझे. जिसने मस्ती करनी है कट ले, मुझे फर्क नहीं पड़ता. बस पढ़ाई करने वाले बच्चे टिकने चाहिए और रोज सुबह 6 बजे आने चाहिए, बाकी सारे बच्चे अपने आप निकल ले. Yes, Ernst Mayr. कौन था evolutionary biologist? MCQ question बनेगा. Second line. पूरा mark करके आऊंगी मैं, आपका time waste करने के लिए नहीं आऊंगी कि यहाँ पे mark करूँ. पहले अपना homework करके आई हूँ, पूरा mark करके आई. Evolutionary biologist, 100 of the greatest scientists all times. सबसे पहले काम क्या किया इन्होंने? Pioneered. सबसे पहले काम क्या किया? Species. ये MCQ 5 बार आ चुका है. कुछ नहीं पढ़ना और अवॉइड करो, जल्दी जल्दी वही पढ़ना है जो मैं बता रही हूँ. Ernst Mayr, evolutionary biologist, 100 greatest scientists of all times. और क्या काम किया है? Definition of biological species. बस यही आएगा. 3 points इस पेज से आपके MCQ के लिए आएंगे. यही मैं करवाने वाली हूँ शाम को, MCQ पूछ के सब कुछ सील करवा देने वाली हूँ. Done. Ernst Mayr, evolutionary biologist, biological species पे काम किया है. 3 बार prize मिले, कोई question नहीं आएगा. Done. Done, done, done. Everybody, चलो आ जाओ. First page, ठीक है? You can see the zoom is 150%. Everything is clear. Define living के ऊपर question आ सकता है. Understood everybody? English, Hindi, both the audience, everybody can understand. I have no doubts about it. Done. Pin drop silence. What is living? We try to define living, we conventionally look for distinctive characters. Kuch to distinctive character ho. Growth, reproduction, ability to sense environment, give a suitable response, metabolism, ability to self-replicate, अपने को ऑर्गेनाइज करना, ये सब कैरेक्टर्स हैं. बट दे आर नॉट प्रूवन नाउ, दे आर नॉट प्रूवन. लेट अस लुक एट इट इन लॉट ऑफ डिटेल. ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो. व्हाट आर द ट्विन कैरेक्टर्स ऑफ ग्रोथ? इंक्रीज इन मास, इंक्रीज इन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स. राइट दिस डाउन. व्हाट आर द ट्विन कैरेक्टर्स ऑफ ग्रोथ? NCERT लाइन अगर आ गया, व्हाट आर द ट्विन कैरेक्टर्स ऑफ ग्रोथ? इन ट्विन characteristics, growth, mass, number. Write down MN. What are the twin characteristics of growth? MN, mass and number. Is that clear? Is that clear everybody? Growth by cell division. Plant, now this is an important question. In plants, growth by cell division occurs continuously. MCQ question of Michael-Menister. In plants, growth by cell division occurs continuously. MCQ question.
In animals, growth occurs up to a certain age, MCQ question. Unicellular organism grow by cell division, that is why they never die, for example. Amoeba, MCQ question. Plants grow continuously, MCQ question. Animals grow up to a certain age, MCQ question. Unicellular organism grow by cell division, MCQ question. Increase in mass, increase in number, twin characters of growth, MCQ question. Is that clear? Now, higher animals and plants, growth and reproduction are mutually exclusive. MCQ question. In higher organism, dash and dash are mutually exclusive. What answer will you write? In higher organisms, dash and dash are mutually exclusive. Growth and reproduction. Is that clear? Growth and reproduction are exclusive. MCQ question ban sakta hai. Every line se MCQ question jo ban sakta hai, main aapko bataungi. Is that clear, everybody? Done? Is that clear, everybody? Kitne minute mein class hogi? Beta, jisko itna time ka chinta hai na, bye. Tu abhi chale ja beta. Mere ko teri zarurat hi nahi hai class mein. Ja. Pehla page hai, tere ko abhi sirf time ki chinta hai. Bye, chunnu munnu. Jao jao. So jao jaake. Tumhare ko exam mein exam nahi dena. Now, mountains grow karti hai beta. Sand mounds grow, they grow by something which is called as accretion. Kyunki inke upar dust ya particles ya soil ya rocks ikatthe ho jate hain. Therefore, this growth cannot be taken as defining property kyunki mountains bhi grow karti hai. Is that clear? Growth therefore cannot, because mountains bhi grow kar rahi hai, therefore growth cannot be taken. Am I clear? Very very important. Reproduction ek characteristic hai living organisms. Itna paragraph important hai. Ye fungus kaise grow karte hai? Asexual spores. Yeast or hydra? Budding. Likho. ये इंपॉर्टेंट है. फंगस कैसे ग्रो करते हैं? एसेक्सुअल स्पोर्स. ईस्ट और हाइड्रा बडिंग. प्लानेरिया करती है ट्रू रीजनरेशन. एमसीक्यू क्वेश्चन. बिकॉज़ प्लानेरिया को बीच से कट करोगे, हेड विल फॉर्म टेल, टेल विल फॉर्म हेड. वेरी इंपॉर्टेंट. ट्रू रीजनरेशन एमसीक्यू क्वेश्चन. सब कुछ और कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट पूरी एनसीईआरटी से मार्क करवा दूंगी बेटा. 360 on 360 वाली मैम्स गारंटी. Guarantee 360 on 360, my guarantee. Done? Every day morning and evening, subah theory, shaam ko MCQ, subah theory, shaam ko MCQ. Ek ek line NCERT kaise mark karwa dungi, iske baad kuch nahi padhna, ek naya marker khareed lo, jo main mark karwa rahi hu, wo padhte jao. Done? Now, true regeneration mein kaun aayega? Planaria dugesia. True regeneration. Is that clear? Fungus, filamentous algae, protonema of moss, 5 baar question aaya hua hai, 5 baar. Fragmentation dekha hai? तीन फ्रेगमेंटेशन के एग्जांपल बताओ एनसीईआरटी वाले. बताओ जल्दी बताओ फ्रेगमेंटेशन के तीन एग्जांपल एनसीईआरटी वाले. चलो फ्रेगमेंटेशन के तीन एग्जांपल एनसीईआरटी वाले बताओ जल्दी. फंगस, फिलामेंटस एल्गी, प्रोटोनिमा ऑफ मॉस. फ्रेगमेंटेशन लिखो तीन एग्जांपल. फंगस, प्रोटोनिमा ऑफ मॉस एंड जल्दी बताओ फिलामेंटस एल्गी. फिलामेंटस एल्गी. 3 बार क्वेश्चन आया प्रोटोनिमा ऑफ मॉस. जिन बच्चों ने पढ़ा होगा उनको पता होगा. Is that clear? अब जो बेटा ये reproduction है, यहाँ पे question आया हुआ है. Do mules reproduce? Sterile worker bees, do they reproduce? Some human couples, do they reproduce? इसलिए reproduction भी नहीं है. Cannot be all inclusive, because कुछ infertile human couples, कुछ worker bees, कुछ mules reproduction नहीं करते. Therefore it cannot be. समझ आ गया? समझ आ गया? ग्रोथ नहीं है, माउंटेन्स डिवाइड करते हैं. रिप्रोडक्शन नहीं है बिकॉज म्यूल्स रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते. तो क्या म्यूल्स नॉन लिविंग है? और मैंने आपको फ्रेगमेंटेशन के एग्जाम्पल दे दिए. फ्रेगमेंटेशन का एग्जाम्पल एमसीक्यू क्वेश्चन का फेवरेट क्वेश्चन है. फिर आ जाओ मेटाबॉलिज्म पे. केमिकल रिएक्शन होते हैं मेटाबॉलिज्म, उस पर आ जाओ. चलो मेटाबॉलिज्म. नाउ मेटाबॉलिज्म की डेफिनेशन आ सकती है. द सम टोटल ऑफ ऑल केमिकल रिएक्शन जो हमारी बॉडी में होते हैं, they are referred to as metabolism. दो तरह के होते हैं, anabolism, catabolism. When you want to make something, anabolism. When you break something, catabolism. बेटा, और they can also be demonstrated in cell-free systems outside the body. They can also be demonstrated. इसीलिए वो भी defining feature नहीं है. Growth नहीं है, mountains grow करेंगे. Reproduction नहीं है, mules
will not reproduce, sterile worker bees will not reproduce, metabolism is not there because metabolism can also occur in cell-free systems outside the body. So finally, cellular organization. Can you see the dark line? Can you see the dark line? Cellular organization. Is that clear? और सबसे important अभी तक मैंने आपको क्या बताया? Recap करती हूँ. Fragmentation का example important है और Ernest Mayr वाले ये biological species, evolutionary biologist important है. Right? जो बच्चे late आए, tension मत लो. मैं सब कुछ आपको यहाँ record हो ही रहा है. आप घर जाकर देख सकते हो. Every time I will come with NCERT mark to cellular organization. अब cellular organization के बाद living organisms have the ability to sense their surroundings. Can you sense your surroundings? Do we have an ability to sense our surroundings? Write a yes ma'am. अच्छा क्लास कैसी लग रही है? ऐसे लो रोज मार्क करके आऊंगी NCERT आपका टाइम वेस्ट नहीं के सामने मार्क किया. प्री मार्क NCERT ऐसे मिलेगी आपको. डन. What's more class लग रही है यार guys? So good. Yes. काम में कभी 6 बजे नहीं उठी पता है? साथ में जो उठती थी मैं ऐसे घोड़े बेच के सारे जब मुझे एक्सरसाइज करनी थी वॉक करनी थी 6 बजे उठा नहीं जाता था. आज क्लास लेनी थी तो उठना ही पड़ा. राइट. 2 महीने अभी मेरे कोई एक्सरसाइज नहीं हो पाई तुम्हारे चक्कर में ना लायक हो. चलो ना. अच्छा गाइस मेरी एक बात सुनो. तुमने 25 टेस्ट दे दिए ना, 20 टेस्ट, 20 टेस्ट एनसीईआरटी पढ़ी और फिजिक्स एंड केमिस्ट्री को स्ट्रेंथन कर दिया. 360 तो मैं तुम्हारे लेकर आई हूँ यार. कोई टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो यार. 20-25 टेस्ट दे दो यार. अगले साल नहीं बैठना यार. प्लीज अगले साल नहीं बैठना यार. प्लीज 20-25 टेस्ट दे दो यार. यस और नो. और गाइस एक भी लेक्चर मिस मत करना. प्लीज एक भी लेक्चर मिस मत करना. ठीक है. तो कॉन्शियसनेस. अब देखो बेटा. अच्छा इसके अलावा सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. हम स्टिमुलाई को रिएक्ट करते हैं. गर्म रखेगा हाथ हटा देंगे. स्टिमुलाई के रिएक्शन पे आ गया फोटो पीरियड. फोटो पीरियड अफेक्ट्स रिफ्लक्शन इन सीजनल ब्रीडर्स. इंपॉर्टेंट लाइन है. यहाँ लिख सकते हैं नॉन सीजनल ब्रीडर्स, यहाँ लिख सकते हैं सीजनल ब्रीडर्स. फोटो पीरियडिज्म इसलिए तो होता है शॉर्ट डे प्लांट, लॉन्ग डे प्लांट, सीजनल ब्रीडर. देखो यहीं से वो ऐसे चुनेगा एग्जामिनर तुम्हें तंग करने के लिए. ऐसे टुक टुक करके क्वेश्चन उठाएगा. फोटोपीरियडिज्म किसको अफेक्ट करता है बेटा? सीजनल ब्रीडर्स. 150% ज़ूम किया हुआ है, एक एक लाइन दिखाई दे रही है. और कॉन्शियसनेस डिफाइनिंग प्रॉपर्टी बन जाती है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की. राइट. सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ लाइफ फॉर्म्स है, लिविंग ऑर्गेनिज्म है. डिफरेंस नजर आ गया ना तुम्हारी? यहीं पर मैं धुलाई कर दूंगी. तुमने मेरी एनसीईआरटी का ध्यान से ना सुना तो समझ आया? डिफाइन लाइफ फॉर्म्स अगर आ गया तो क्या लिखोगे? सेलुलर ऑर्गेनिज्म. लिविंग ऑर्गेनिज्म लिख दोगे तो कॉन्शियसनेस. ये छोटे छोटे वर्ड्स में एग्जामिनर तुम्हें फंसा देगा. लाइफ फॉर्म्स, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, लिविंग ऑर्गेनिज्म, कॉन्शियसनेस, फोटोपीरियडिज्म विल अफेक्ट सीजनल ब्रीडर. तभी तो शॉर्ट डे प्लांट्स, लॉन्ग डे प्लांट्स बनाएंगे. आया समझ में? इज दैट क्लियर? यस. वेरी नाइस हार्दिक. Is that clear? Now, सबसे ज्यादा difficult human beings है क्योंकि लिखा है कि comatose patients को क्या कहेंगे. तो obviously consciousness होनी चाहिए. तो अब हम क्या कह सकते हैं? ये living organism की इन्होंने definition दे दी. important है. living organism self replicating है. important है. replication करना चाहिए. self replicating है. evolving है. अपने आप को regulate करते हैं क्योंकि self reactions करते हैं. इंटरक्टिव सिस्टम केपेबल ऑफ रिस्पॉन्डिंग टू एक्सटर्नल स्टिमुलस. तो अगर ये आया क्वेश्चन एग्जाम में, आर दे इंटरक्टिव, क्या कहोगे? यस. आर दे इवॉल्विंग? यस. आर दे सेल्फ रेगुलेटिंग? यस. डू दे रिस्पॉन्ड टू एक्सटर्नल स्टिमुलाई? यस. इज दिस डेफिनेशन क्लियर एवरीबडी? प्लीज राइट अ यो मैम ऑन द चैट सेक्शन. आ जाओ. डाइवर्सिटी सबसे इंपॉर्टेंट. सबसे इंपॉर्टेंट. ठीक है. ऑब्वियसली अगर आप जितने डेंस फॉरेस्ट में जाओगे उतना ज्यादा लाइफ फॉर्म्स के टाइप, ग्रेटर नंबर ऑफ काइंड ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म. ये तो आता ही है. स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप में भी हमने किया है. जितना डेंस फॉरेस्ट होता है, जितना बड़ा एरिया होता है, उतना ज्यादा डाइवर्सिटी होती है. यस और नो मैम? यस और नो मैम? अमार जी, अर्चना जी, दीपांशी जी, मैं आपके नाम नहीं ले रही हूँ पर मैं सब बच्चों को जानती हूँ. डन. अच्छा ये वर्ल्ड 1.7 to 1.8 million बायोडाइवर्सिटी एमसीक्यू का फेवरेट क्वेश्चन है. लिख लो 1.7 to 1.8 million. बेटा सब कुछ समझ आ चुका है. तुम चार चार बार कर चुकी हो. इस बार तो अभी ऐसा पढ़ रहे. देखो इस चैप्टर में कॉन्सेप्ट नहीं है. जहां कॉन्सेप्ट होगा मैं कॉन्सेप्ट समझा दूंगी. इज दैट क्लियर?
जहां कॉन्सेप्ट आएगा मैं कॉन्सेप्ट समझा दूंगी, जहां कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आएंगे मैं कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन करा दूंगी, जहां मार्क करवाने मैं मार्क करवा दूंगी, जहां फिल इन द ब्लैंक्स करवाने मैं वो करवा दूंगी, मैं सारा 25 और हर थर्ड डे में मॉक टेस्ट लूंगी। आज पढ़वाया, कल पढ़ाया, परसों फुल सिलेबस मॉक टेस्ट, 90-100 क्वेश्चन डन। दो दिन पूरा ऐसे पढ़ाऊंगी, थर्ड डे 100 क्वेश्चन मॉक टेस्ट, फिर दो दिन पढ़ाऊंगी, फिर 100 क्वेश्चंस मॉक टेस्ट। इज दैट क्लियर? कराना ही कराना है मुझे आपको 100 क्वेश्चंस मॉक टेस्ट। इज दैट क्लियर? चलो तो कितना है बेटा, स्पीशीज रेंज 1.7 टू 1.8 मिलियन बायोडायवर्सिटी। और जिस जैसे आप जंगल में जाओगे एरिया बढ़ेगा, बट ऑब्वियस सी बात है आपकी डायवर्सिटी बढ़ती चली जाएगी। Now, क्योंकि डायवर्सिटी है 1.7 टू 1.8 मिलियन, therefore we need to standardize. Standardize करने के लिए सेम नेम इज nomenclature. तो nomenclature पहले कोई क्वेश्चन है, what is nomenclature? Naming. Why was there a need for nomenclature? Standardization. What is nomenclature? Naming. Right? Name is nomenclature, name. And why is there a need? Need standardized. ये MCQ में आया था. Is that clear? अब नाम तब देंगे ना जब उसको तुम describe correctly करो, और describe correctly तब करोगे ना जब उसका number one identification ठीक करो. Is that clear? तो identification होना चाहिए और naming होना चाहिए. नाम कब दोगे ना, नाम कब दोगे, नाम को तो नॉमेनक्लेचर कह दोगे जब आइडेंटिफाई करोगे, और आइडेंटिफाई करने के बाद नाम दोगे। दिस इज अ एम टू स्टैंडर्डाइज थिंग्स। इज दैट क्लियर? नाउ स्टैंडर्डाइजेशन करने के लिए सारे बायोलॉजिस्ट जो दुनिया भर के हैं उनको एक कोड देना है, ताकि एवरीबडी आई एम देयर, एनीबडी एल्स इज देयर, एनीबडी एल्स इज देयर, वी आर ऑल यूजिंग द सेम लैंग्वेज। आई एम यूजिंग इंग्लिश एंड हिंदी व्हिच आर यूनिवर्सली एक्सेप्टेड लैंग्वेजेस, दैट इज व्हाई एवरीबडी इज एबल टू अंडरस्टैंड व्हाटएवर आई एम सेइंग। सो देयर आर टू कोड्स व्हिच वर गिवन, वन वाज इंटरनेशनल कोड फॉर बोटानिकल नॉमेनक्लेचर, इंटरनेशनल कोड ऑफ जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर। डिड यू सी द डिफरेंस? Did you see the difference? For botany of zoology, easy way to remember, zoo में दो O है ना, तो ये O से शुरू होगा, zoo में O है ना तो O से शुरू होगा, botany का F से शुरू होगा। Is that clear? Botanical में for है, zoological में of है, am I correct? Simple, simple things. International code for botanical nomenclature, international code of zoological nomenclature, MCQ question 100% आ सकता है, पहले भी बहुत बार आया हुआ है। जब भी किसी की मीनिंग करनी है, हर एक नाम के दो कॉम्पोनेंट होते हैं, राइट? ये भी बहुत बार आया हुआ है। एक नाम को कहते हैं जेनेरिक नेम, एक नाम को कहते हैं स्पेसिफिक नेम। क्या क्या कहते हैं? जेनेरिक, स्पेसिफिक। जेनेरिक होता है जीनस का नाम, स्पेसिफिक होता है स्पीशीज का नाम। होमो जीनस है, सेपियंस स्पीशीज है। यस और नो? यस और नो? है ना ऐसा? है कि नहीं है? बिल्कुल है मैम, क्यों नहीं है? राइट एवरीबडी? Guys, can you all hear and see me? Okay. Generic and species. Well done. Now, इसको दो नाम को कहते हैं binomial nomenclature. Binomial nomenclature देने वाला था Carolus Linnaeus. ये दो नाम वाला बड़ा कन्वीनियंट रहा। मैग्निफेर इंडिका के एग्जाम्पल से ये समझ लेते हैं। यस मेरे प्यारे चुन्नू मुन्नू गैंगस्टर्स, आई प्रॉमिस मैं पूरी एनसीईआरटी से करा दूंगी, देखना
हम 360 लेकर आएंगे और मैं आपको प्रॉमिस करती हूँ 40-45 मिनट्स में हमारी बायो सॉल्व हो जाएगी। ऐसे आप बस देखते चलो, रिलैक्स करते चलो, देखते चलो, पढ़ते चलो, रोज आते चलो। नंबर वन मैग्निफेरा इंडिका, मैग्निफेरा जीनस है, इंडिका स्पीशीज है, इतना तो पता है ना, होमोसेवियस राइट, ये तो पता है ना बेटा, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, राइट एवरीबडी, पक्का प्रॉमिस, यस एवरीबडी, परफेक्ट बेटा। जो भी मेटाबॉलिज्म के डिफाइनिंग फीचर होता है वो आउटसाइड सेल भी हो जाता है, राइट। आ जाइए, बायोलॉजिकल नेम्स लैटिन में होते हैं, इटैलिक्स में होते हैं, बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर वो किसी भी ओरिजिन से हो उनको लैटिनाइज कर दिया जाता है, उनको लैटिनाइज, दे आर डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर ओरिजिन। फर्स्ट वर्ड इज द जीनस, सेकेंड वर्ड इज द स्पीशीज, both the words when handwritten are separately underlined, rules can come, every word is important, first is the genus, second is the specific epithet, if both the words are handwritten they are separately in underlined or printed in italics, the genus starts with a capital letter, the specific epithet starts with a small letter, for example magnifera indica is small, magnifera is the genus and indica is the specific epithet, is that clear to everyone? And agar isko Linnaeus ne diya hai, at the end of the biological name, name of the author comes, so aap dekhiye magnifera indica Linn mein underline karke lai hu, to author ka jo naam hota hai wo after the specific epithet aata hai, is that clear? Impossible है कि आप सारे living organisms को पढ़िए, इसलिए आपको classification करनी पड़ी। What was the need to classify? अगर MCQ में आ गया, it was impossible to study all organisms, so we had to classify, because हम सारे organisms को नहीं पढ़ सकते। We had to classify, कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं। We had to classify, because we cannot study all of them। तो ये clear हो गया? यहाँ पे मैंने सब कुछ underline किया, आपको दिख रहा है, बहुत ज़्यादा important। Is that clear? तो बेटा आपको क्या बनाना पड़ा, आपको कैटेगरीज बनानी पड़ी, ये डॉग की, ये कैट की, ये एलिफेंट की, ये इसकी, the scientific term for category is taxa, MCQ question 5-6 बार पहले आया है, what is the scientific name for category, write the U-ma'am on the chat section, right, is that clear? बेटा scientific name for category is taxa, इनका मतलब होता है category, बट ये बहुत सारी चीजों की category है, plants की, animals की, dogs की, सारे taxa हैं, done, पर आपको इसको एक better scientific तरीके से classify करना है, the process of putting living organisms in different taxa, living organism को categories में डालना taxonomy कहलाता है, लिविंग ऑर्गेनिज्म को कैटेगरी में डालना, क्योंकि कैटेगरी टैक्सा है, टैक्सोनॉमी कहलाता है, एम आई राइट एवरीबडी, क्योंकि कैटेगरी का ही नाम टैक्सा है, एम आई राइट, एम आई राइट, एक्सटर्नल एंड इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द सेल, राइट, तो अभी इसको देखते हैं, ठीक है, बेस्ड ऑन कैरेक्टर्स, अब कैरेक्टर्स कैसे हो सकते हैं, एक्सटर्नल भी हो सकते हैं, इंटरनल भी हो सकते हैं, अब टैक्सोनॉमी के पार्ट्स क्या है, टैक्सोनॉमी के चार पार्ट्स हैं, एमसीक्यू में 100% आ सकते हैं, चार पार्ट्स हैं, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉर्मलाइजेशन, नॉमेनक्लेचर आर पार्ट्स ऑफ एमसीक्यू, 1, 2, 3, 4 चार पार्ट्स हैं, नोट्स में ऐसी होना चाहिए, इज दैट क्लियर, कितने पार्ट्स हैं, एनसीआरटी कितने पार्ट्स एनसीआरटी ने दिए, चार पार्ट, कैरेक्टराइजेशन, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर, यस मैम लिख दो, एंड गाइस ये लाइक्स कौन करता है, Who's going to make sure that you like the lecture so that ma'am को भी लगे यार अगर 6 बजे ma'am ने इतना sacrifice करके उठती हैं तो बच्चों के लिए उठती हैं बच्चे at least वापस ऐसी क्योंकि आज मुझे आपका number देख के इतना अच्छा लग रहा है right मैं आपको और तो कुछ नहीं मांग रही ना मेरे लिए breakfast बना के आओ चल तू चाय लेकर आ चल तू लस्सी लेके आ चल तेरे घर से lunch आ रहा चाहिए चल तेरे घर से dinner आना चाहिए
प्यार तो कर सकते हो कि वो भी नहीं कर सकते चालू बच्चों चलो सो कैरेक्टराइजेशन आइडेंटिफिकेशन क्लासिफिकेशन नॉमेनक्लेचर इज दैट क्लियर एवरीबॉडी यस सबसे अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे थी बताओ चलो एनसीईआरटी अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन किस बेसिस पे थी अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन यूजेस ऑफ ऑर्गेनिज्म सो टैक्सोनॉमी के चार पार्ट्स क्या है टैक्सोनॉमी के चार पार्ट्स क्या है कैरेक्टराइजेशन आइडेंटिफिकेशन क्लासिफिकेशन नॉमेनक्लेचर CICN अब आ जाओ इज दैट क्लियर एवरीबॉडी अब ह्यूमन बीइंग बड़े चालू थे उनको एक और चीज में बड़ा इंटरेस्ट था ह्यूमन बीइंग बड़े चालू होते बचपन से उनको यार रिलेशनशिप में इसका उसके साथ टाका लड़ गया बड़ा यार ये ऑर्गेनिज्म का उससे रिलेशनशिप किया उस प्लांट का उससे तो जब हम रिलेशनशिप की बात करते हैं कि एक दूसरे के साथ दैट इज कॉल्ड अ सिस्टमैटिक्स इज दैट क्लियर सिस्टमैटिक अरेंजमेंट एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप क्या है रिलेशनशिप तो रिलेशनशिप अमंग ऑर्गेनिजम्स इज कॉल्ड सिस्टमैटिक सिस्टमैटिक्स Is that clear? Done everybody. काला गोला गए तुम्हारी धुलाई हो जाएगी कोई काला गोला नहीं आया यहाँ It is called as systematics. और systematic arrangement of organism with relationship to each other. एक book publish हुई है ये भी Carolus Linnaeus ने करी है बहुत important question है Book का नाम है Systema Natura publication. His publication. इसको yes, identification, nomenclature, classification. भी सिस्टमैटिक्स के अंदर डाला गया है अब सिस्टमैटिक के भी चार पार्ट्स हैं आइडेंटिफिकेशन नॉमेनक्लेचर क्लासिफिकेशन और सबसे इंपॉर्टेंट एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप जिसको कहते हैं फाइलोजेनेटिक्स वेरी इंपॉर्टेंट अब मुझे बताओ क्या टैक्सोनॉमी में फाइलोजेनेटिक्स था एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप क्योंकि रिलेशनशिप तो सिस्टमैटिक का पार्ट है इसलिए एमसीक्यू में आ सकता है क्या टैक्सोनॉमी का पार्ट था एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप सिक्का शाह भाजपाई अपना नेचर कह रही हो अपना इंटरनेट ठीक कर लो राइट रिलेशनशिप का पार्ट है फाइलोजेनेटिक्स तो बताओ सिस्टमैटिक्स के पार्ट क्या है आइडेंटिफिकेशन है नॉमेनक्लेचर है क्लासिफिकेशन है और एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप है जिनका नाम होता है फाइलोजेनेटिक्स इज दैट क्लियर Is that clear? Guys, मैंने आपको क्या बोला है NCRT के बेसिस पे आप लोगों ने टेस्ट भी देने हैं प्लीज टेस्ट देने से चूकना मत टेस्ट देने हैं एंड गाइज प्लीज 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 टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो अगर टेस्ट नहीं दे रहे हो तो तुम्हारा बंटा धार हो जाएगा इतनी पढ़ाई मेहनत बर्बाद हो जाएगी अगले साल फिर एग्जाम देना पड़ेगा प्लीज मेक श्योर आप टेस्ट सीरीज जो आपको पता है जो वेदांतु का क्रैश कोर्स है विच इज लाइक 4 or 5 rupees पर डे 10 rupees पर दिन पड़ रहा है बस वो उसमें 20+ टेस्ट है टेस्ट दे दो फुल सिलेबस पार्ट सिलेबस टेस्ट दे दो असाइनमेंट सॉल्व कर लो और स्पेशली फिजिक्स केमिस्ट्री की कोई ऐसी क्लास लगा लो जहां तुम्हारे डाउट सॉल्व हो जाए लास्ट के 50 दिन बचे हैं बेटा अब 50 दिन में तो क्रैश कोर्स लगा के पढ़ लो चलो आ जाओ टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज अभी टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज किस बेसिस पे लगी होती है हायरार्की टैक्सोनॉमिक हायरार्की सबसे छोटे से शुरू करेंगे सबसे बड़े तक जाएंगे सबसे बड़े से शुरू करेंगे सबसे छोटे पे जाएंगे ये कैटेगरीज में क्या क्या इंपॉर्टेंट है मैं सब कुछ आपको बता दूंगी राइट टैक्सोनॉमी हायरार्की तो बेटा एक कैटेगरी को क्या कहते हैं एक कैटेगरी जो यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन होती है मैंने आपको अभी बोला कैटेगरी यूनिट कैटेगरी को क्या कहते हैं टैक्सोन ये कैटेगरी है यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन है इज दैट क्लियर इज दैट हर एक कैटेगरी एक रैंक है रैंक हर एक ये फाइलम हो गया राइट ऑर्डर हो गया क्लास हो गया जीनस हो गया स्पीशीज हो गया तो हर एक कैटेगरी क्या डिनोट करती है रैंक टैक्सोन ये सारी यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन बस टैक्सोन ही तो है अभी हम क्या पढ़ रहे हैं उसको जो मैंने कैटेगराइज किया क्या क्या एक रैंक एक प्लेस कैटेगरी क्या है एक टैक्सोन है चलो अभी हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे सबसे लोएस्ट कौन है जहां पे फ्रीली इंटरब्रीड कर सकते हैं सब एक जैसे सबसे लोएस्ट सब लोग एक जैसे कौन है बताओ सबसे लोएस्ट कौन है जहां सब एक जैसे हैं फंडामेंटल एक दूसरे के साथ फंडामेंटल सिमिलैरिटी है क्योंकि इंटरब्रीड कर सकते हैं फंडामेंटल सिमिलैरिटी है राइट एक दूसरे जैसे हैं पोटैटो पोटैटो जैसा है लायन लायन जैसा है मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस दे लुक सेपरेट इट इज द स्पीशीज स्पेसिफिक एपिथेट
species. They can freely interbreed. सबसे lowest distinct है एक दूसरे से अलग है आपस में एक जैसे फंडामेंटल सिमिलैरिटी है सबके पास क्रोमोसोम नंबर 2n is equal to 46 होगा फंडामेंटल सिमिलैरिटी डिस्टिंक्ट है एक जीनस में इसके ऊपर जीनस है पैंथरा टिग्रिस पैंथरा पार्डुस पैंथरा जीनस हुआ इसके ऊपर जीनस है एक जीनस में देखते हैं मल्टीपल स्पीशीज यस और नो वन ईच जीनस में है वन और मोर देन वन स्पेसिफिक एपिथेट इज दैट क्लियर राइट पैंथरा के पास टिग्रिस पैंथरा के पास पार्डो सोलानम के पास होमो इरेक्टस राइट होमो सेपियंस इज दैट क्लियर बेस्ड ऑन डिस्टिंक्टिव मॉर्फोलॉजिकल डिफरेंस है ना सब अलग अलग है जीनस जब रिलेटेड स्पीशीज आ गई तो आपने उसको क्या बोल दिया Closely related species आ गए तो आपने उसको क्या बोल दिया Closely related species आ गए आपने उसको क्या बोल दिया genus. For example, Panthera leo, Panthera pardus, Panthera panthera, Homo sapiens, Homo habilis, Handyman, Homo homo. Is that clear? Genus. Panthera genus के अंदर Panthera tigris भी है और Panthera pardus भी है Closely related species एक genus में आएंगे. Closely related genus. Next category, next exercise family. Genus जब related होंगी. Is that clear? Right everybody. Genus और family से कम similarity है. सबसे ज्यादा similarity किसमें? Maximum similarity species. उससे कम जीनस उससे कम फैमिली सोलानम पिटूनिया दतुरा दतुरा कांटे वाला होता है पिटूनिया फूल बनाता है सोलानम आलू टमाटर पर इनकी फैमिली कौन सी है सोलानेसी पैंथेरा में लायन आएगा टाइगर आएगा लेपर्ड आएगा इनको बिल्लियों के साथ डाल दिया बिग कैट स्मॉल कैट बिल्ली के साथ कौन सी फैमिली में Felidae, Felidae, Felidae. Is that clear? That is family. Felidae exam में आ सकता है, Solanaceae exam में आ सकता है क्योंकि दोनों examples आपके NCERT के हैं. Felidae, right? फिर आ जाओ order. जब families एक जैसी हो जाएं, जब families assemblage of families ये word MCQ में आ सकते हैं. Assemblage of families, families एक जैसी हो गई. It is Order. Is that clear? तो बेटा सोलानेसी की पूरी फैमिली और ये एमसीक्यू का क्वेश्चन है कौन वोल्वुलेसी की पूरी फैमिली पॉलीमोनियल्स में आती है पॉलीमोनियल्स आपने पांच या छह बार एमसीक्यू क्वेश्चन में देखा होगा दैट इज द ऑर्डर इज दैट क्लियर इनके फ्लोरल कैरेक्टर्स एक जैसे कैनिडे में आते हैं डॉग्स फेलिडे में आती है कैट्स बट ये सारे कार्निवोर इनके केनाइन शार्प है तो इनको हमने डाल दिया ऑर्डर कार्निवोरा कार्निवोरा कैन कम एज एमसीक्यू क्वेश्चन इज दैट क्लियर अब जितने भी हैं कार्निवोरा इनके अलावा प्राइमेट जिसमें मंकी आएगा गोरिल्ला आएगा गिबन आएंगे इन सबको हमने किसमें डाल दिया क्लास मैमिलिया इन सबके पास क्या है मेमोरी ग्लैंड सो एज यू कीप गोइंग हायर द सिमिलैरिटीज कीप गोइंग लेसर हायर सिमिलैरिटी लेसर टैक्सा हायर सिमिलैरिटी लेसर इज दैट क्लियर फाइलम फाइलम क्या है नोटोकॉर्ड अगर है जिसके पास भी नोटोकॉर्ड है डॉर्सल हॉरन नर्व कॉर्ड कॉर्डेटा कॉर्डेटा पर फाइनली आ गया किंगडम अब देखो बेटा इसमें फेलिडा एमसीक्यू है कैनाइडा एमसीक्यू प्राइमेटा एमसीक्यू है हॉरन नर्व कॉर्ड कॉर्डेटा एमसीक्यू है पॉलीमोनियल्स एमसीक्यू है असेंबलेज ऑफ फैमिलीज एमसीक्यू है सोलानेसी एमसीक्यू है इज दैट क्लियर और किंगडम एनिमिलिया किंगडम प्लांट बस ये लास्ट लाइन इंपॉर्टेंट As we go higher from species to kingdom, the number of common characters goes on decreasing. Can you see this word? Common character goes on decreasing. Lower the taxa, more the categories. Higher the category, greater true
establish the relationships. Is that clear? जितना higher जाते रहोगे similarity कम होती जाएगी, जितना lower जाते रहोगे similarity बढ़ती जाएगी. इस पे MCQ question आए, उन्होंने दो बार NCERT में पढ़ा दिया. Classification complex होती जाएगी जैसे ही आप ऊपर जाते रहोगे. यहाँ पर MCQ आने का चांस बहुत ज्यादा है. इसको तो आपको रट्टा मारना ही, चाहे जो मर्जी हो जाए. यहाँ पूरे टेबल पे मैंने क्या लिखा है, क्या लिखा है पूरे टेबल पे, इम्पोर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रट्टा मारना. राइट, थोड़ा कम कर दीजिए ताकि एक ही बार दिख जाए, फिर दोबारा 150% कर दूंगी. होमो सेपियंस, होमो फैमिली होमिनिडे, ऑर्डर प्राइमेटा मैमिलिया कॉर्डेटा, आपका फाइनल. इज दैट क्लियर? हाउस फ्लाई मस्का डोमेस्टिका, जीनस क्या है मस्का डोमेस्टिका, देखो डी छोटा है, स्पीच स्पेसिफिक एपिथेट, फैमिली मसीडे, ऑर्डर डिप्टेरा. इसको रट्टा मार लो, इस चार्ट पे 100% क्वेश्चन आएंगे. इसको रट्टा नहीं मारा तो मतलब तुम एक नंबर के निहायत ही बदतमीज बच्चे हो. राइट, इंसेक्टा आर्थ्रोपोडा एमसीक्यू आएगा, सैपिडेंस एमसीक्यू आएगा, डाइकॉट्स है, दो कॉटिलीडन होते हैं, फैमिली क्या एनाकार्डियेसी, ट्राइटिका वेस्टिबुल, फैमिली क्या पोइसी, ग्रास फैमिली का ग्रासेस पोएल्स मोनोकॉट है, ऑर्गेनिज्म. इसको तो रट्टा मारना पड़ेगा. अब आ जाओ टैक्सोनॉमिकल एड्स पे, 100% एक क्वेश्चन एग्जाम में आता है, 100%. कुछ चीजें आपको हेल्प करती है क्लासिफिकेशन करने में, कुछ चीजें आपको हेल्प करती है, वो क्या है, टैक्सोनॉमिकल एड्स. राइट, इंफॉर्मेशन को स्टोर. सबसे पहले क्या है, हर्बेरियम. ये दिख रहा है हर्बेरियम. हर्बेरियम एक ऐसी जगह है जहां आप ड्राइड प्रेस्ड प्रिजर्व प्लांट्स को शीट्स पे रखते हो ताकि आप लेटर ऑन लाइफ उनको रेफर कर सकते, मोनोग्राफ्स वगैरह सब कुछ करवा दोगे. क्लास अच्छी लगी, देखो 1 आवर भी नहीं हुआ है, 45 मिनट्स में पूरा चैप्टर मार्क करवा लिया, इसके बाद से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा. डन एवरीबडी. तो ये रहा आपका हर्बेरियम. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 100% आएगा. राइट, एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के हिसाब से आप प्लांट्स वगैरह को प्रेस करके एक जगह रखते हो. उस शीट पे क्या क्या होता है, एमसीक्यू क्वेश्चन, एमसीक्यू 100%. उस शीट पे क्या क्या होता है, डेट जिस दिन कलेक्ट किया प्लांट, प्लेस ऑफ कलेक्शन, द इंग्लिश लोकल एंड बोटैनिकल नेम्स, द फैमिली, द नेम ऑफ द पर्सन हु हैज कलेक्टेड आर पुट ऑन द शीट. Is height of the plant put on the sheet? Can you see height of the plant? Can you see height of the plant? Can you see how many leaves are there? Can you see that? No. No. आगे बढ़ते हैं. Botanical gardens. Botanical gardens. ठीक है? अब देखो. Botanical garden में dead plant है कि living plant है? क्या वाली मैम ने underline किया? Botanical garden में dead plant है? Living plant. Is that clear? For identification purpose, plant को label किया जाता है. Plant पे ऐसे एक metal का पर्चा लगाया जाएगा. Botanical and scientific name and its family. Botanical garden 3 mentioned है. MCQ question में 50 crore बार आ चुके. Q England, IBRI. Full form भी आता है. Indian Botanical Research Institute या Indian Botanical Garden. राइट, एन मतलब आईबीआरआई लिखते हैं, नेशनल बोटानिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, इंडियन बोटानिकल गार्डन. इंडियन बोटानिकल गार्डन हावड़ा इंडिया में, एनबीआरआई जो है वो लखनऊ में है. ये भी एक एमसीक्यू क्वेश्चन है. इंडियन बोटानिकल गार्डन भी एमसीक्यू क्वेश्चन है, क्यू इंग्लैंड भी एमसीक्यू क्वेश्चन. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? प्रिजर्व्ड प्लांट एंड एनिमल स्पीशीज जिनको जार में डाल दिया, जिनको प्रिजर्व कर दिया, और इंसेक्ट्स को करते हैं पिन. इंसेक्ट्स को पिन, ऐसे पिन करके उनको दिखाया जाता है, स्टफ कर दिया जाता है ताकि बच्चे स्कूल के आके देख के पढ़ सके. इज दैट क्लियर एवरीबॉडी? बच्चे आकर देखकर पढ़ सके. तो वो कहां होता है? म्यूजियम. स्केलेटन्स कहां होंगे? स्टफ्ड एनिमल्स कहां होंगे? राइट, पिंड एनिमल्स कहां होंगे? किल्ड एंड प्रिजर्व्ड एनिमल्स कहां होंगे? म्यूजियम. 100% क्वेश्चन आएंगे. लखनऊ के नेशनल बोटैनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट को मैंने भी देखा है. राइट, प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट जहां पे एनिमल्स को उनके एज नेचुरल एज पॉसिबल सराउंडिंग में दिया गया है. जूज. राइट, नेशनल जू कहां है? दिल्ली में. चिल्ड्रन लव विजिटिंग जू, उसमें कुछ क्वेश्चन नहीं आएगा. बट अगर किसी को प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में डाला है, जू है. अगर कुछ स्टफ्ड
स्पेसिमेंस है, प्रिजर्व्ड स्पेसिमेंस है, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टफ्ड, स्टफ्ड, पिनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, एनपीआरआई बहुत इंपॉर्टेंट है, यस इंडियन बोटानिकल गार्डन बहुत इंपॉर्टेंट है, अब की ये बहुत तेरा है, राइट right? किसी को आइडेंटिफिकेशन करने के लिए अगर आप उनकी सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी देखो, अगर ऐसा लिखो वन हॉर्न राइनोसेरस है, राइट, तो लिखो ओनली वन हॉर्न कमिंग, टू हॉर्न कमिंग, तो आपको वन हॉर्न राइनोसेरस देखना है तो आप टू हॉर्न्स को रिजेक्ट कर दोगे, सिमिलैरिटी डिसिमिलैरिटी, मान लो आपको पाइन ट्रीज का करना है तो लिखा होगा नीडल लाइक लीव्स ब्रॉड लीव्स, तो ब्रॉड लीव को क्या करोगे आप कैंसिल, नीडल लाइक लीव यस, एक तरफ लिखा होगा फ्लावर, एक तरफ लिखा होगा कोन, फ्लावर को करोगे कैंसिल कोन, सो आर ऑल द कैरेक्टर्स इन पेयर, पेयर्ड कैरेक्टर्स आर कॉल्ड कपलेट which are based on similarity, dissimilarity, MCQ, MCQ, and choice is always opposite options. एक तरफ broad leaves लिखा है, एक तरफ broad leaf लिखा है, एक तरफ needle shaped leaves लिखा है. So अगर आप similarity और dissimilarity पढ़ते हो, which are generally in pair called couplets, and आप क्या एक तरफ को lead हो रहे हो? या broad leaf है कि ना? नीडल ब्रॉडली नहीं है, नीडल अच्छा फ्लावर है या कोन है, फ्लावर नहीं है कोन, अच्छा सर्कल स्टोमेटा है सुपरफिशियल स्टोमेटा है, सुपरफिशियल नहीं है सर्कल, आर यू गोइंग टू वन साइड, आर यू गोइंग टू वन साइड, व्हेन यू गो टू वन साइड, व्हेन यू गो टू वन साइड इट इज लीडिंग यू, आप एक को एक्सेप्ट कर रहे हो, एक्सेप्टेंस ऑफ ओनली वन रिजेक्शन ऑफ द अदर, ये हमेशा एनालिटिकल इन नेचर होते हैं, दीज आर कीज, दे आर प्रेजेंट इन कपलेट्स, यू विल रिजेक्ट वन एंड यू विल एक्सेप्ट ओनली वन, एम आई क्लियर, कीज आर ऑलवेज एनालिटिकल इन नेचर, सारा जी एवरीबडी इज एट क्लियर, एंड गाइज यू टू टेल योर स्कूल फ्रेंड्स, यू टू टेल योर फ्रेंड्स एवरीबडी टू कम एंड जॉइन अवर क्लास, फ्लोरा मैनुअल मोनोग्राफ कैटलॉग भी है, अगर मैं प्लांट्स की बात करूं तो मैं फ्लोरा में कर दूं, इज दैट क्लियर, अगर मैं प्लांट की बात करूं प्लांट्स तो फ्लोरा में करते हैं, प्लांट्स सिर्फ प्लांट्स के बारे में, एनिमल्स की कोई बात नहीं है, फ्लोरा इज दैट क्लियर, फ्लोरा इज ऑफ प्लांट्स, ये देखो एमसीक्यू, एमसीक्यू इज दैट क्लियर, प्लांट स्पीशीज कितनी पाई गई है एक जगह पे, अगर एक एरिया में टोटल स्पीशीज कितनी है मैन्युअल, लाइक इट्स लाइक अ बुक मैन्युअल, अगर मैं सिर्फ किसी एक स्पीशीज की बात करूं और उसके ऊपर पूरा पीएचडी कर दिया है मोनोग्राफ, मोनो मतलब एक, एक टाइगर सेंसस ऑफ जिम कॉर्बेट पार्क, मुझे नहीं फर्क पड़ता कितने जैकल है कितने हाइना है कितने डियर है कितना सांभर है, टाइगर एक चीज की बात करो, और अगर मैं पिक्टोरियल उसको अच्छे से रिप्रेजेंट करूं, अच्छी अच्छी फोटोज डाल के पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, कैटलॉग्स, इज दैट क्लियर, कैटलॉग्स, फोटोग्राफ एनी वन टैग जोन, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, कैटलॉग्स, राइट, मैन्युअल्स, मैन्युअल आर यूजफुल इन इंफॉर्मेशन ऑफ नेम्स एंड स्पीशीज ऑफ अ एरिया, एरिया पूरे एरिया में क्या क्या है उसका नाम स्पीशीज बताए मैन्युअल, प्लांट्स की बात करें फ्लोरल, एक एरिया में कितनी स्पीशीज हमको बताए मैन्युअल, एक स्पीशीज के बारे में बताए वन स्पीशीज, वन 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 टैक्सोन मोनोग्राफ, कैटलॉग इज अ पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन, कैटलॉग ब्यूटिफुल, आप मैगजीन्स देखते हो कर्टन्स की कैटलॉग देखते हो, लगी होती है फोटोज कर्टन्स की, आप किसी दुकान में जाते हो दुकान वाला आपको दिखाता है ये देखो ऐसे शर्ट बनवाओ, कैटलॉग्स, राइट, दीज आर कैटलॉग्स, दे आर पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशंस, इसकी समरी में ऐसा कुछ नहीं है जो इंपॉर्टेंट है, किसी के साथ आज ये चैप्टर खत्म हुआ, मैंने आपको पूरा डिटेल में प्री मार्क करके आई थी इसीलिए इतना ईजी हो जाता है, अब आप सबने वाणी मैम का एक काम कर, You have to do it for me. Yes, बेटा देखो. Now, मैं अब आज से कल से मैंने एक और नया बैच शुरू किया. आपको एक चीज बताती हूँ बेटा. Don't go by the price.
सिर्फ मेरा एक काम इसीलिए करो बेटा, इट इज कमिंग टू 50 डेज है, एक दिन में चार सब्जेक्ट प्लस टेस्ट प्लस इसमें आप टेस्ट ऐड कर दो, इसमें असाइनमेंट ऐड कर दो, इसमें डाउट ऐड कर दो, ₹13 एक दिन में, इसमें आप ऐड कर दो टेस्ट, इसमें आप ऐड कर दो डाउट, इसमें आप ऐड कर दो असाइनमेंट, इसमें आप ऐड कर दो बेटा बहुत सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट जो आपको लाइव क्लास में डाउट्स आप पूछ सकते हो, और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट आप ऐड कर दो नोट्स, ये आपको ₹2 या ₹3 पर डे का पड़ेगा 2 रुपीज। प्लीज अगर आपने 100 टेस्ट दिए ना, 100 टेस्ट राइट, चलो 100 तो आपने क्या दोगे, आप लास्ट के दिन में 20 टेस्ट दे दो ना, अगर आपको कोई ₹100 का भी टेस्ट दे दे तो भी आपके ₹2000 का वो टेस्ट सीरीज ही होगा, इसको मिस मत, यहां से नहीं लेना कहीं से भी ले लो, मैं ये नहीं कह रही वेदांत से पर ले लो, इट विल हेल्प यू अ लॉट, बिना टेस्ट सीरीज के फायदा नहीं होगा। यस प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के बताना आज की क्लास आपको कैसी लगी, so that I know. If you want to buy the course, please apply my code, which is VD Pro. Right? So my code is VD Pro. Don't buy it without it. VD Pro हमारा code जो है, वो long term classes के लिए है. और अगर आपको crash course लेना है, the code will be VD Need. Don't buy it without the code. VD Need. Go get it. Yes. एक बार link भी दिखा देती हूँ, पर पढ़ लो. अच्छा, सबसे important बात, आज की class कैसी लगी? Okay, so, yahan pe jaiye agar aapko lena hai, by the way, English, Hindi dikh raha hai, just click here to intro. By course, VD Neat, simple, that simple to go get it, right? How is the class? Awesome, chhe minute ho ja rahe hain, main to bahut refresh feel kar raha hu na, aur wo kar run, are you also feeling refreshed? Chekup chai bhi thi aaram se, aap thoda kya, kya kehte ho, refresh feel kar rahe ho? ritika is also there, awesome, sahi hai, sahi hai bachcho, to mujhe please batayega aaj ka session kaisa laga, next chapter kal se ke chapter karaungi, aaj shaam ko 9 baje isi ka MCQ karaungi, week 2 is pe MCQ karaungi, top 50 MCQ sare previous year questions, pichle 10-12 saal ke is chapter ke khatam kar aaungi, done, aur extra kuch questions lekar aaungi jo NCERT ke bahar se hai, taki doubts na ho, go get the course if you want to, VD Neat is what you have to do, take care, don't forget to tell me on the chat section, main chat pe likh do aaj ki class kaisi lagi, 1 hour 1 day 1 chapter over khatam, padh lo, take care, bye bye, don't forget to like share and subscribe, see you, chalo ja tum bhi chai piyo, ek ghante mein class khatam bhi hogi, main bhi chai piti hu, bye bye, bye guys. और इसके अलावा अगर कुछ चाहिए मेरी तरफ से, एनी हेल्प नीडेड, एनीथिंग इन बायो नीडेड, प्लीज टेल मी इन द कमेंट सेक्शन, ओके, बाय बाय गाइस.